देवास जिले में बुधवार को दोपहर के बाद हवा आंधी के साथ बारिश हुई। देवास शहर में हवा के साथ बारिश तो हुई, वहीं जिले की सोनकच्छ तहसील के कई गांव में बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई। ग्राम गंधर्वपुरी, खेरिया, जागीर सहित अन्य ग्रामीण इलाकों में बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि देखने को मिली। आपको बता दें कि बेमौसम बारिश के चलते किसानों की प्याज की फसल में थोड़ा बहुत नुकसान देखने को मिल सकता है।